Hello students, hope you all are doing well. In this video today we will see the exercise part of our chapter number 2.3, the homecoming. We will see the exercise of this chapter. So please turn with me to page number 57. Today we will begin from page number 57, Roman number 2. Roman number 2 mein hai, supply the opposites of the words in italics. Supply the opposites of the words in italics. So students, यहाँ पे हमें क्या करना है, जो word यहाँ पे italics में दिए गए हैं, इस sentence में जो भी word italics में दिए गए हैं, हमें उनका opposite word लिखना है. Okay? Now, हमारा पहला sentence है, silence is better than death. तो यहाँ पे आपको साइलेंस इटैलिक्स में दिया है, इसका हमें अपोजिट लिखना है. सो योर आंसर विल बी साइलेंस इज बेटर देन स्पीच. साइलेंस इज बेटर देन स्पीच. सेकेंड वन है, क्रुएलिटी एंड डैश कैन नॉट गो टुगेदर. तो इटैलिक्स में क्या है, क्रुएलिटी. सो योर आंसर विल बी cruelty and kindness cannot go together. Cruelty and kindness cannot go together. Third one, hard work can make difficult things dash. So you are going to write the opposite of difficult. So your answer will be hard work can make difficult things easy. Hard work can make difficult things easy. Fourth sentence है, he learned more by his failure than by death. So you are going to write the opposite of failure. So your answer will be he learned more by his failure than by success. He learned more by his failure than by success. Fifth sentence, it is only a temporary solution, not a dash one. So you're going to write the opposite of temporary, because temporary is given in italics. So your answer will be, it is only a temporary solution, not a permanent one. Sixth one, the servant was behaving as if he were the dash. So you're going to write the opposite of servant. So your answer will be the servant was behaving as if he were the master. The servant was behaving as if he were the master. Seventh sentence, the winner will gain as much as the dash will lose. So students, you are going to write the opposite of winner, because it is given in italics. So your answer will be the winner will gain as much as the loser will lose. The winner will gain as much as the loser will lose. Now our last sentence, eighth one, pleasure is generally mixed with some degree of dash. So you have to write the opposite of pleasure, because it is in italics. So your answer will be pleasure is generally mixed with some degree of sorrow. Pleasure is generally mixed with some degree of sorrow. So students, ye the hamare opposite words. In this way you have to write the opposites. Now we will move towards grammar in use. So students, grammar in use, Roman number 1. Join each pair of sentences. हमें क्या करना है, यहाँ पे दो दो sentence दिए गए हैं, हर question में दो sentence हैं, इन दोनों sentence को हमें क्या करना है, combine करना है. Okay, join करना है. Join each pair. Pair means हर question में दो दो sentence है. Okay, तो हमें क्या करना है, इन्हें ज्वाइन करना है. सो इंस्ट्रक्शन 1 में है विद द हेल्प ऑफ एस सून एज, एंड सेकेंड
इंस्ट्रक्शन है नो सूनर देन। सो स्टूडेंट्स, इन दिस वीडियो, आज के इस वीडियो में हम लोग ज्वाइन करेंगे ओनली विद द हेल्प ऑफ एज सून एज। केवल हम लोग एज सून एज की मदद से हम सेंटेंस को कंबाइन करेंगे, ज्वाइन करेंगे। ओके, सो क्वेश्चन नंबर वन में यहाँ पे दो सेंटेंस दिए गए हैं। ओके, पेयर है यहाँ पे, इन दोनों को कंबाइन करना है। सो पहला सेंटेंस है, ही फाउंड आउट वेयर हिज सिस्टर लिव्ड, पहला सेंटेंस हो गया ये। सेकेंड सेंटेंस है, इमीडिएटली ही हैस्टेंड टू मीट हर। सो देर आर टू सेंटेंसेज गिवन हियर, यहाँ पे दो सेंटेंस दिए गए हैं। ओके, पहला ही फाउंड आउट वेयर हिज सिस्टर लिव्ड, एंड सेकेंड सेंटेंस है इमीडिएटली ही हैस्टेंड टू मीट हर। सो हमें क्या करना है, अभी हम इसको कंबाइन करेंगे विद द हेल्प ऑफ एज सून एज। तो सो स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस। पहले आपको सेंटेंस का मीनिंग समझना होगा, देन ओनली यू कैन कंबाइन इट ईजिली। सो यहाँ पे पहला सेंटेंस है, ही फाउंड आउट वेयर ही सिस्टर लिव, यानी कि उसने पहले फाइंड किया कि उसकी सिस्टर कहाँ रहती है। एंड सेकेंड सेंटेंस है इमीडिएटली, यानी कि तुरंत, ही हैस्टन टू मीट हर, हैस्टन मीन्स जल्दी फटाफट भाग के जाना मिलने के लिए। सो अभी आपको इन दोनों सेंटेंस को कंबाइन करना है विद द हेल्प ऑफ एज सून एज, यानी कि जैसे ही। ओके, सो योर आंसर विल बी एज सून एज ही फाउंड आउट वेयर हिज सिस्टर लिव्ड, ही हैस्टन टू मीट हर। ओके, जैसे ही उसको पता चला कि उसकी बहन कहाँ रहती है, उसने तुरंत वहाँ गया उनसे मिलने के लिए। सो स्टूडेंट्स, इन दिस वे ट्राई टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस एंड देन ओनली यू कैन कंबाइन इट। नाउ स्टूडेंट्स, अभी हम लोग सेकेंड सेंटेंस को देखेंगे कि हमारा सेकेंड सेंटेंस क्या है। द थीफ सॉ द पुलिसमैन, ये हमारा पहला सेंटेंस है। सेकेंड है, इमीडिएटली ही रैन अवे। ओके, द थीफ सॉ द पुलिसमैन, यानी कि चोर ने किसको देखा, पुलिसमैन को देखा। इमीडिएटली यानी कि तुरंत वो क्या किया, वहां से भाग गया। सो यू आर गोइंग टू कंबाइन विद द हेल्प ऑफ एज सून एज। सो योर आंसर विल बी एज सून एज द थीफ सॉ द पुलिसमैन ही रैन अवे। एज सून एज द थीफ सॉ द पुलिसमैन ही रैन अवे। नाउ वी विल सी द थर्ड क्वेश्चन, माई फादर शोड साइंस ऑफ इलनेस, ये फर्स्ट सेंटेंस था। सेकेंड सेंटेंस है, आई रैन अप द डॉक्टर एट वंस। सो योर आंसर विल बी एज सून एज माई फादर शोड साइंस ऑफ इलनेस, आई रैन अप द डॉक्टर। एज सून एज माई फादर शोड साइंस ऑफ इलनेस, आई रैन अप द डॉक्टर। सो इन दिस वे यू हैव टू कंबाइन। नाउ फोर्थ सेंटेंस है, द प्यून रैंग द बेल, द प्यून रैंग द बेल। सेकेंड सेंटेंस है, एट वंस द स्टूडेंट्स रैन आउट ऑफ देयर क्लासेस। सो योर आंसर विल बी एज सून एज द प्यून रैंग द बेल, द स्टूडेंट्स रैन आउट ऑफ देयर क्लासेस। एज सून एज द प्यून रैंग द बेल, द स्टूडेंट्स रैन आउट ऑफ देयर क्लासेस। फिफ्थ वन, His luggage was packed, ये पहला था। एंड सेकेंड वन है, At once he called for a taxi to go to the station. So your answer will be, As soon as his luggage was packed, he called for a taxi to go to the station. As soon as his luggage was packed, he called for a taxi to go to the station. Now, our last sixth question, I will finish my homework, first sentence tha, second one, then at once I shall go out to play with my friends. So your answer will be, as soon as I finish my homework, I shall go out to play with my friends. As soon as I finish my homework, I shall go out to play with my friends. So students, in this way you have to
join each pair of sentences. हमें हर पेयर को इस तरीके से कंबाइन करना है विद द हेल्प ऑफ एज सून एज, यानी कि जैसे ही. ओके, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा. काफी ईजी था, कोई डिफिकल्ट नहीं है. नाउ स्टूडेंट्स, वी विल मूव टूवर्ड्स पेज नंबर 58. प्लीज टर्न विद मी टू पेज नंबर 58. अभी हम देखेंगे पेज नंबर 58. रोमन नंबर 2 में क्या है. तो यहां है, ज्वाइन द फॉलोइंग पेयर्स ऑफ सेंटेंसेस यूजिंग एस और नॉट सो एस. तो स्टूडेंट्स, यहां भी हमें क्या करना है, ज्वाइन करना है. यहां भी हर क्वेश्चन में दो सेंटेंस हैं, यहाँ पे पेयर है, पेयर में दो सेंटेंस दिए गए हैं, इन्हें हमें कंबाइन करना है विद द हेल्प ऑफ एस या नॉट सो एस. एंड एग्जांपल के लिए यहाँ पे ऑलरेडी फर्स्ट सेंटेंस आपको एक्सप्लेन किया गया है, तो हम स्टार्ट करते हैं एंड समझने की कोशिश करते हैं. तो हमारा पहला क्वेश्चन है, मिसा इज प्रिटी. प्रिटी मीन्स होता है स्टूडेंट सुंदर, तो मिसा जो है वो बहुत ही सुंदर है. सेकेंड सेंटेंस है, हर सिस्टर इज इक्वली प्रिटी, यानी कि उसकी सिस्टर जो है वो उतना ही सुंदर है. कितना सुंदर, जितना कि मिसा है. सो दोनों जो है एकदम इक्वली है, मिसा भी सुंदर है एंड उसकी सिस्टर भी उतना ही सुंदर है. सो हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं एस का. सो एग्जाम्पल के लिए आपको आंसर दिया गया है, मिसा इज एज प्रिटी एज हर सिस्टर, यानी मिसा जो है अपनी सिस्टर की जैसा है खूबसूरत है. मिसा इज एज प्रिटी एज हर सिस्टर. नाउ क्वेश्चन नंबर 2 में क्या है देखते हैं. हरी इज 20 इयर्स ओल्ड. सेकेंड सेंटेंस है, रवि इज 16. हरी 20 इयर्स ओल्ड है और रवि क्या है, रवि 16 है. सो अभी हम लोग सेकेंड इंस्ट्रक्शन के साथ जाएंगे, तो हमारा आंसर होगा रवि इज नॉट सो ओल्ड एज हरी, यानी कि रवि उतना ओल्ड नहीं है जितना कि हरी है. रवि इज नॉट सो ओल्ड एज हरी. नाउ थर्ड क्वेश्चन है, दिस हाउस इज बिग. दैट हाउस इज equally big. This house is big. That house is equally big. So यहाँ पे आप as का help ले सकते हैं. So your answer will be this house is as big as that one. This house is as big as that one. Fourth one है, Mohan is 5 feet tall. Second sentence है, Suresh is 6 feet टॉल. सो यहां भी आप किसका हेल्प ले सकते हैं, सेकेंड इंस्ट्रक्शन का. ओके, नॉट सो एस का आप हेल्प ले सकते हैं यहां पे. मोहन इज नॉट सो टॉल एज सुरेश. मोहन इज नॉट सो टॉल एज सुरेश. फिफ्थ सेंटेंस है, दिस लेक इज ब्यूटिफुल. दैट लेक इज इक्वली ब्यूटिफुल. तो यहां पे फर्स्ट इंस्ट्रक्शन के साथ आप जाएंगे, आंसर होगा दिस लेक इज एज ब्यूटिफुल एज दैट वन. दिस लेक इज एज ब्यूटिफुल एज दैट वन. एंड सिक्स्थ सेंटेंस है, दिस हिल इज 400 फीट हाई. दैट हिल इज 300 फीट हाई. सो योर आंसर विल बी दैट हिल इज नॉट सो हाई as this one. That hill is not so high as this one. Now we will move towards Roman number 3 and this is the last Roman number. तो देखते हैं यहाँ पे क्या है. Correct the following sentences. आपको क्या करना है, जो भी sentence दिए गए हैं इसे आपको correct करना है. You are going to write error free sentences. ऐसा sentence लिखना है जिसमें कोई भी error नहीं हो. There is some error. हर सेंटेंस में कुछ ना कुछ एरर हैं, कुछ ना कुछ मिस्टेक्स हैं. आपको उन्हें रेक्टिफाई करना है, करेक्ट करना है एंड यू आर गोइंग टू राइट एरर फ्री सेंटेंस. सो वी विल सी द फर्स्ट वन. पहला क्वेश्चन है, सी इज मोर टॉलर देन हर सिस्टर. सो योर राइट आंसर विल बी सी इज टॉलर देन हर सिस्टर.
सी इज टॉलर देन हर सिस्टर. सेकेंड क्वेश्चन है, ए न्यू मिस्चीफ एंटर्ड इनटू हिज हेड. सो योर राइट आंसर विल बी ए न्यू मिस्चीफ एंटर्ड हिज हेड. ए न्यू मिस्चीफ एंटर्ड हिज हेड. थर्ड क्वेश्चन है, द ट्रेन रीच्ड एट द स्टेशन इन टाइम. सो योर राइट आंसर विल बी द ट्रेन रीच्ड द स्टेशन इन टाइम. द ट्रेन रीच्ड द स्टेशन इन टाइम. योर फोर्थ क्वेश्चन इज, द टीचर ऑर्डर्ड टू हिम टू लीव द रूम. सो योर राइट आंसर विल बी द टीचर ऑर्डर्ड हिम टू लीव द रूम. द टीचर ऑर्डर्ड हिम टू लीव द रूम. एंड लास्ट सेंटेंस है, सी इज ऑलवेज फाइंडिंग फॉल्ट इन हर मदर इन लॉ. सो योर राइट आंसर विल बी सी इज ऑलवेज फाइंडिंग फॉल्ट विथ हर मदर इन लॉ. सी इज ऑलवेज फाइंडिंग फॉल्ट विथ हर मदर इन लॉ. सो स्टूडेंट्स, वी विल स्टॉप टिल हियर. यहाँ तक आपका लेसन फिनिश हो गया, द होम कमिंग. एंड वी हैव सीन द चैप्टर एज वेल एज द एक्सरसाइज पार्ट गिवन एट द एंड ऑफ दिस चैप्टर. हमने हर पार्ट को काफ़ी डिटेल में देखा है. होप इट्स क्लियर नाउ. सब कुछ आपको डिटेल में समझ में आ गया होगा. इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल सी ए न्यू टॉपिक. सो स्टूडेंट्स, दैट्स ऑल फॉर टुडे. हैव ए नाइस डे. थैंक यू.